आज हमने एप्पल की बहुत सारी बातें की। आज शिल्पा मैम ने एप्पल के बारे में बहुत कुछ बताया आपको। हम आज लेटर ए की बात करते हैं। ए की साउंड क्या होती है? एरोप्लेन। व्हाट इज दिस? एप्रिन। लेट मी शो। दिस इज एप्रिन। जो ममा और सब लोग जब किचन में काम करते हैं तो इसको ऐसे पहन के काम करते हैं ताकि उनके क्लोथ्स गंदे ना हो। ये भी ए से होता है, लेटर ए से होता है। एप्रिन, एरोप्लेन। और क्या क्या चीज़ें होती हैं? एंट। यस, बहुत सारी चीज़ें होती हैं ए से। ए की साउंड होगी ए। साउंड क्या होगी? ए। अब शिल्पा मैम आपको लेटर ए दिखा रही हैं। दिस इज एप्पल। व्हाट इज दिस? एप्पल। एप्पल, एरोप्लेन, एंड एप्रिन और बहुत सारे वर्ड्स। अब आप भी शिल्पा मैम को बताओगे। यस, मुझे पता है, मेरे सारे बेबीज बहुत इंटेलिजेंट हैं। दिस इज लेटर ए जिसकी साउंड है एप्पल, एरोप्लेन एंड एप्रिन। मैम ने आज 4 वर्ड्स बताए हैं आपको। ओके, मैम दोबारा से आपसे पूछेंगी और बहुत सारे वर्ड्स फिर आप भी मुझे बताओगे ए से रिलेटेड। ओके, एक की साउंड हुई ए। ओके।